वज़ीर आला साहब का मैं ये बताता चलूँ, मीर सरफराज बुगटी वहाँ कोयटे पे जब हम लोग लॉन्ग रेंज के मुकाबले करते थे, बाकायदा वो पार्टिसिपेट करते थे हम लोगों के साथ। और मीर सरफराज साहब अपना ख़ुद भी राइफल शूटिंग के इंतहाई शौकीन है। और अगर मैं ये कह दूँ कोई एक शूटर है और अच्छा शूटर है, तो ये रिक्वेस्ट तो मैं वज़ीर आला साहब से और वहाँ के उसके सूबाई काबिने से ये तो हर वक्त हम लोग ये कहेंगे कि भाई ये जो आप ख़ास कर आप कह रहे हैं बेकड़ में होना चाहिए। जैसे हमारा बहुत दोस्तों ने कोलू नहीं देखे थे, इसी के ज़रिए से तो अभी ये बहुत बड़ी बात है कि आज पठान, पंजाबी, हज़ारा यानी हमारा बलूचिस्तान की जितनी भी कौमें हैं उनों के सब नुमाइंदगी आज कोलू में मौजूद है। तो वज़ीर आला से परजोश हम ये अपील करते हैं कि क्योंकि वज़ीर आला साहब आप ख़ुद एक शूटर है और अपना बेकड़ में और अपने इलाके में जितना इनका इलाका जो सूबाई असम्बली में होते बड़े बड़े शहर होना चाहिए, सर एक फेस्टिवल करना चाहिए। ما تشتاق يا ده الرد بتقرا دا ولا چکر مړ دا ولا دا